आपकी टेस्ट चना दाल नमकीन। इसे बनाने के लिए सबसे पहले चने की दाल को रात को भिगो कर फिर उस दाल को थोड़ी देर पानी से निकाल के बाहर रखें। अब कढ़ाई में तेल गरम करें, उसके बाद छलनी लें। छलनी में थोड़ी थोड़ी चने की दाल डाल के तेल में क्रिस्पी होने तक तलें। अब पूरी दाल को क्रिस्पी होने तक इसी तरह से तलें। लेकिन दोस्तों, जब तक मैं इस दाल को तल रही हूँ तब तक आप मेरे इस छोटे से चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करें प्लीज़। अब ये रेडी हो गई हमारी नमकीन। अब आता है मसालों का नंबर। इसमें हमने डाला है काला नमक, सफ़ेद नमक, अमचूर पाउडर, लाल मिर्च, गरम मसाला। अब बस मिक्स करते ही अब ये